हेलो गाइस सर, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो वेलकम टू माय चैनल। वीडियो चैनल पे नया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप लोग देख सकते हैं कि मैं जस्ट हाईवे के बगल में आ चुका हूँ सड़क पे, और आज 3 दिन से लगातार जो कि बारिश हो रही है। बारिश से पूरा खेतों में बहुत सारा पानी लग चुका है। तो चलिए आपको हम दिखाते हैं। आप हमारे पीछे देख सकते हैं कि खेतों में पूरा बहुत सारा अभी पानी लग चुका है। और मेरा पीछे मेरा घर है, उसके अगल बगल बहुत ही सारा पानी लग चुका है मेरे। चलिए आप लोग को हम दिखाते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि कितना पानी भर चुका है। तो ये मेरा घर है, और मेरे घर के पूरे आसपास देख सकते हैं कितना पानी पूरा बहुत तक भर चुका है। और वीडियो कैसी लगा? वीडियो पसंद है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा।